अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये गाड़ी है टोयोटा करोला 2006 मॉडल। इसकी चेक लाइट ऑन है और DTC इस कार है P0325 नॉक सेंसर का। लेकिन गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है, नॉक सेंसर की वजह से मिस फायर नहीं करती गाड़ी। तो देखते हैं इसमें क्या मसला है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखें वीडियो। चेक लाइट ऑफ हो गई है और नो DTC है। देखते हैं अब क्या मसला है इसमें। वायरिंग इसकी काफ़ी कमज़ोर है, जगह जगह जॉइंट लगे हुए हैं वायरिंग को। तो गाड़ी वाले बोलते हैं कि वायरिंग ले के रखी हुई है, बाद में चेंज करवा लेंगे। तो फ़िलहाल इसे चेक करते हैं इसकी मिस फायरिंग क्यों है। ग्रिप इसके चारों देखे हैं, ग्रिप ठीक हैं, इंजेक्टर के भी और इग्निशन कॉइल के भी, और चारों सिलेंडर काम कर रहे हैं। तो देखते हैं इसकी कॉइल चेक करते हैं, कॉइलें शॉर्ट हैं या क्या मसला है। प्लग शॉर्ट है इसका, स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। ये देख रहे हैं आप, ये देखें, ये कॉइल इसकी शॉर्ट है, करंट इसका शॉर्ट हो रहा है, इंजन के साथ इसका करंट शॉर्ट हो रहा है, जिसकी वजह से गाड़ी मिस फायरिंग कर रही है। इसके कॉइल का बूट चेंज करके देखते हैं। बाकी इग्निशन कॉइलें चेक कर ली हैं, ठीक हैं। एक ये 2 नंबर सिलेंडर की ख़राब है, तो इसका पहले कॉइल का बूट चेंज करते हैं। देखते हैं इसका करंट स्पार्क रुकता है या नहीं। तो ये चेंज करके देखा है तो ये कॉइल बूट से ऊपर करंट इसका लीक हो रहा है कॉइल के अंदर से। तो पहले भी यहाँ पे किसी ने मैजिक वगैरह लगाई हुई है। तो इस कॉइल को हम चेंज करेंगे, चेंज करके देखते हैं और साथ प्लग और इसके इंजेक्टर भी चेक कर लेंगे। प्लग इसके खोल लिए हैं, 1, 3 और 4 प्लग ठीक हैं। 2 नंबर प्लग ब्लैक हुआ है। ये इस वजह से ब्लैक है क्योंकि गाड़ी 2 नंबर सिलेंडर में मिसफायर हो रहा था, इस वजह से इसका 2 नंबर प्लग ब्लैक हुआ है। तो ये इंजेक्टर क्लीनर मशीन में लगा दिए हैं। इनका फ्लो टेस्ट, इनकी लीकेज, इनकी ओवरऑल मुकम्मल हेल्थ चेक करेंगे। प्रेशर इनका फ्लो टेस्ट पे 32 है, प्रेशर ठीक है। लीकेज चेक करते हैं। जब भी गाड़ी में ऐसा फॉल्ट हो, गाड़ी मिसिंग कर रही हो, उसके इग्निशन कॉइलें, इनके इंजेक्टरों के पल्स, करंट वगैरह पल्स इनकी अच्छी तरह चेक कर लें। और उसके बाद फ्यूल प्रेशर और साथ में इंजन का कंप्रेशन चेक कर लें। और ये इसके इंजेक्टर, इनकी लीकेज नहीं है, ये ठीक है। हम इंजन का कंप्रेशन भी चेक कर लेंगे। चारों सिलेंडरों का कंप्रेशन चेक कर लिया है, ठीक है कंप्रेशन। और अभी सारी फिटिंग मुकम्मल कर दी है।
और अब माशाल्लाह गाड़ी बेहतरीन स्टार्ट हो रही है और मिसफायरिंग बिल्कुल भी नहीं है। और इग्निशन कॉइल हमने नई लगा दी है क्योंकि वो इग्निशन कॉइल इसकी ख़राब थी, शार्ट थी इग्निशन कॉइल, तो इग्निशन कॉइल नई लगा दी है और गाड़ी माशाल्लाह बेहतरीन होती है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये सिलेंसर से भी मिसिंग चेक की है, कोई मिसिंग नहीं है अब, और गाड़ी बेहतरीन स्टार्ट हो रही है और कोई मिस फायरिंग नहीं है। वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और ये इसकी चेक लाइट भी ऑफ है और गाड़ी स्टार्ट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वाचिंग।